पहली बात तो यहाँ आने के लिए रोड नहीं है कच्चा है प्रॉपर्टी टैक्स का प्रॉब्लम है पानी का प्रॉब्लम है बिल्डिंग का स्ट्रक्चर इतना डैमेज हुआ है आप ये देख सकते हैं स्ट्रक्चर की हालत इतनी बुरी तरह से डैमेज हो रही है अभी से बिल्डिंग जबकि 2012 की बिल्डिंग है ये तो इसके इन सब मुद्दों के ऊपर अगर एम और बी से बात करते हैं तो कोई प्रतिसाद नहीं मिलता हमें कोई जवाब ही नहीं मिलता है. और जवाब मिलता है एम एम जवाब दिया है तो ये दिया है कि हमारे विभाग से संबंधित नाही आहे मुंबईच्या राम मंदिर पश्चिमेकडे असलेल्या अस्मी कॉम्प्लेक्स आर पाच या इमारतीची ही दृश्य आहे या इमारतीत एकूण एकशे त्रेसष्ट गाडी आहेत इथल्या गाळेधारकांना कोणी वाली उरलेलं नाही असं चित्र सध्या या इमारतीकडे पाहून स्पष्ट होत आहे तुटलेले सज्जे निकृष्ट दर्जाचं ड्रेनेज लाईन ठिकठिकाणी पडझड झालेले स्लॅब आणि गळती या सगळ्या त्रासात गाळेधारक जीव मुठीत घेऊन व्यवसाय करताय इमारतीच्या दुर्दशेकडे एम एम आर डी आणि पालिका प्रशासन यांचं दुर्लक्ष होत आहे असं इथल्या गाळेधारकांचं म्हणणं आहे पाणी युज करीर हेल्थ प्रॉब्लेम का बिल्डिंग इतना वीक आहे कि अभी कोई लात मारेगा तो ये रेलिंग नीचे गिरेगा किसी के सर पे तो जान के लिए जोखिम वाला काम ही है और ये रिपीटेड कंप्लेंट्स के बाद भी यहाँ पे स्ट्रक्चरल ऑडिट नहीं हो रहा है तो हमारी मांग यही है कि एक स्ट्रक्चर ऑडिट होके एक बार बिल्डिंग का रिपेयर वर्क शुरू हो जाए तो वो आई थिंक सबके लिए बेनिफिशियल रहेगा पर उसके बाद फॉलोअप करने पर भी कोई रिप्लाई नहीं है स्ट्रक्चर ऑडिट करने के लिए इंजीनियर आया था पर उसके बाद देर इज़ नो आंसर फ्रॉम दे मैडम ये हमारी मेन डिमांड जो है ये बिल्डिंग में जगह जगह पे क्रैक गिरे और इससे हम यहाँ आने को डर लगती है और आए तो फिर हम घर पर पहुंचेंगे उसकी डर लगती है सो so, मेरी यह रिक्वेस्ट है डिमांड है या रिक्वेस्ट जो भी बोलो इट शुड बी ऑडिटेड ये ऑडिट करना चाहिए ऑडिट के बाद में सो तो जो नुक्स है जो डिफेक्ट है उसको रिपेयर ताकि हम सेफली इधर आ सके रह सकें और यहाँ पीने का पानी नहीं है पीने का पानी के बगैर हाउ कैन हाउ कैन यू सर्वाइव कैसा जी सकते हो बोरिंग के पानी से हम नहाते धोते पीते हैं और ये जो प्रॉब्लम जो आता है डिफेक्ट का वो हमारे पैसे से कर रिप, करते जिसका ये एग्जाम्पल है जो हम रेलिंग निकल गए तो आयन का मैस है आयन की जाली है या हम रेलिंग पे खड़े रहे और गिर गए नीचे तो हमारे जान जहा वो हम अभी से हमारे आपस में कंट्रीब्यूट करते और करते हैं पण किती टाईम इमारतीचं स्ट्रक्चरल ऑडिट करण्यासाठी इथले गाळेधारक एमएमआरडीकडे आर सतत मागणी करतायत मनपा आणि एम एम आर डीकडे इमारतीच्या दुरवस्थेबद्दल वार गंभीर परिस्थितीची जाणीव करून दिली तरी देखील समाधानकारक उत्तर प्रशासनाकडून मिळालं नाही असं गाळेधारकांचं म्हणणं आहे या प्रकरणाची माहिती घेण्यासाठी आम्हीही एम एम संपर्क साधण्याचा प्रयत्न केला पण कोणतंही उत्तर अद्याप मिळालेलं नाही आता इथे कोणती मोठी दुर्घटना होण्याची प्रशासन वाट पाहत का असा सवाल या निमित्तानं उपस्थित होतो लोकमत मुंबईसाठी निधी पेडणेकरचा रिपोर्ट